जी, दीपक अरोड़ा जी की स्मृति को नमन करते हैं मैं आज अपनी कुछ कविताएं आपके सामने रख रही हूँ। मेरी पहली कविता है चुप्पी। सहमति नहीं होती है चुप्पी, डर तो कदापि नहीं। हवा की चुप समझते हो ना, झंझावत होकर बरसती है। दीमक बन जाती है चुप्पी, तख्ते ताकत प्रिय भोज है इसका। मेरी दूसरी कविता है तुम कहते हो। तुम कहते हो परे रहो, निषिद्ध है तुम्हारा यहाँ आना। अछूत हो तुम, अवशिष्ट श्राव मान्य नहीं। क्यों? आखिर क्यों? सुनो नियंताओं, सुन सको तो सुनो। जिन्हें स्थापित किया तुमने परम शौर्य पुरुषार्थ और ब्रह्मचर्य का देव, वो भी और तुम भी स्त्री से ही हुए हो निर्मित। तुम्हारे शरीर की मांस मज्जा और शिराओं का रक्त कैसे पवित्र हो सकता है, जो इसी तिरस्कृत किए गए रक्त का रूपांतरण है। शामिल है जिसमें 9 माह का दुख का सच। जानते हो तुम जिसे, पर मानते नहीं ओछे आडंबर के आवरण में। उजले वस्त्र छुपा नहीं सकते तुम्हारे मन की गंध। रजस्वला द्रौपदी को छूना क्यों अवर्जित रहा तुम्हारे लिए। सुनो, हमारी आस्था ने ही बांधे हैं तुम्हारे लिए बरगद पर रक्षा सूत्र, और निर्जल श्रद्धा ने ही सींची है तुम्हारी जीवन रेख। सोचो जिस दिन भर लेगी अपनी सोच में ईश्वरों को नकारने का साहस, महिमा मंडित आस्था की मूर्तें हो जाएगी खंडित, और अंधश्रद्धा खोल लेगी अपने नेत्र। ढह जाएंगे तुम्हारे दर्प के मठ, फिर किससे कहोगे, क्या क्या कहोगे। अवशेष तलाशते तुम उसी अवशिष्ट से, लोगे फिर एक बार पुनः जन्म। मेरी अगली कविता है बहुत बोलती है औरतें। इस कविता की फरमाइश मधु ने की है। मधु सक्सेना मेरी प्रिय सखी है। बहुत बोलती है औरतें, बहुत बोलती है औरतें, जहां कहीं भी मिल बैठी बोलती है। बोलना शुरू हो तो थमता नहीं क्रम, फिर भी कह नहीं पाती अपनी बात। शायद सीखा नहीं कहना, बावजूद इसके कि बहुत बोलती है। जाने कितनी सदियों से देह का दर्द देह में समेटे मजे में होना दर्शाती है औरतें। सीखा यही तो था, कोई कलम संवेदनाओं की उस परत तक नहीं पहुंच पाई जिसमें छिपा सच ये भोगती तो है, लेकिन कहने में असमर्थ है। ये भोगा हुआ सच निशब्द है, कैसे कहती फिर। हाँ, बोलती है उस झूठ को जिसे सच बनाने की जद में खुद से बेदखल होती जाती है। हाँ, बहुत बोलती है औरतें, बस कह नहीं पाती माथे की उन सलवटों को जो कब उम्र को बुड़ा देती है जिंदगी के पन्नों को पलटते पलटते नसों में आए तनाव के कारण। हाँ, बहुत बोलती है औरतें, बस उन सपनों को नहीं कह पाती जो आंखों में आकर छल जाते हैं उसकी नींद, और बेपहर उठकर बुहारने लग जाती है आंगन कि कब कोई सपना आ बैठे उससे बतियाने। और जब नहीं बोलती है तब खामोश हो जाती है औरतें। खामोश होना भी तो औरत होना ही है। मेरी अगली कविता है मंजिल। तुम तक आने की यात्रा और हम हो जाने की प्रतीक्षा में हूं अभी। अभी तो साजो सामान में उलझी सोच रही, क्या लूं साथ और क्या छोड़ दूं जिससे यात्रा हो सरल। छोड़ने और साथ लेने की क्रिया मन को भारी कर रही है। क्या कभी भार मुक्त होगा मन और पहुंच पाएगा उस मकाम पर जहां से
कदम उड़ेंगे होकर हल्के, भूमि और व्योम के बीच एक मंजिल है ऐसी, सुना है मैंने प्रेम पथिकों से। मेरी अगली कविता है, सुरमई सांझ ने सुरमई सांझ ने समेटा आंचल में रोशनी का कारोबार, रात ने बिछा दी चादर आसमां पर सितारों की। सुरमई सांझ ने समेटा आंचल रोशनी का कारोबार, रात ने बिछा दी चादर आसमां पर सितारों की। आंखों को इंतजार सपनों की दस्तक का, तुमने ही तो कहा था सपनों में ही तो जिया जाता है जीवन का सत्व, और मैं इसे जीने के लिए हर सांझ को रात में समेटती रही। मेरी अगली कविता है, भूलना चाहती हूँ। भूलना चाहती हूँ मैं, बहुत कोशिश करती हूँ भूलने की तुम्हें, तुम पर की गई बातें भुला देना चाहती हूँ। करती हूँ याद खिले हुए बागीचे, माल की ठसकती हुई शामें, दोस्तों के साथ गूंजते ठहाके, शादी वैवाहिक आयोजन, उत्सवों की गमक, पहाड़ों के पीछे डूबता सूरज, खुशबुओं से लबरेज सुनहरी वादियों की यात्राएं, वीडियो कॉल जो करती है बेटी विदेश से, दिखाती है अपनी प्यारी सी सूरत के साथ, क्रिसमस पर सजे धजे बाजार, पीसा की मीनार, एफिल टावर की ऊंचाई, सब याद करती हूँ, पर भूल नहीं पाती तुम्हारी आखिरी तस्वीर, जो देखती हूँ अखबार में, कभी सड़क पे, कभी झाड़ी में, कभी जंगल में, कभी जली हुई, कभी पत्थरों से कुचली हुई। रोज आती है तुम्हारी तस्वीर बेनागा। कहते हैं दिन भर में कई हजारों कुछ ही छपती है, दो पायों की हवस और चौपायों की शुद्धा पूर्ति के लिए। तुम्हारी चीखें जगाकर झंझोड़ देती है मुझे रात के 3 बजे, जो नहीं सुनी मैंने कभी अपने घर की दीवारों के बीच, पर सुनाई देती है और नसों में बहते खून को बर्फ कर देती है। क्यों, आखिर क्यों, कब तक, आखिर कब तक? बस जवाब नहीं। मैं चिल्लाना चाहती हूँ पूरी ताकत से, दोनों हाथ कान पर रखकर, अब और नहीं। दुनिया के आखिरी कोने तक गूंजती है मेरी चीख। उफ, कोई नहीं सुन रहा, सब सो रहे हैं।